पीछे से मार देगा यार। कवर दे यार। चल बैक कर। वो बटुकनाथ सबको बोलता फिर रहा है कि एक गुस्से में आँख फोड़ दिया बुढ़िया का। अब तक भाग क्यों गया डरपोक? उतार देता 6 की 6 गोलियों का सीने में। फिर चला देते गोली, कम से कम मेरा तो सीना चौड़ा हो जाता। मिल जाए अगली बार गोली फेंक के मारूंगी, गोली फेंक के। कोई जरूरत नहीं है गोलीबारी करने की। 7 दिन हुए नहीं पॉलिटिक्स ज्वाइन किए हुए, चल पड़े गोलीबारी करने। क्या बोल रही है? कुछ नहीं। तो तेरे होठ ऐसे काहे फरफरा रहे हैं? जोर से बोल। देखिए, हमें ये सब झमेले में पड़ना ही नहीं है। कल को कुछ हो गया तो ये कोर्ट कचहरी पुलिस से जितना दूर रहे उतना ही अच्छा है। पुलिस क्या कर लेगा? अरे हम पप्पू भैया के लोग हैं, पप्पू भैया के। पुलिस तो जब में रहती है पप्पू भैया के। अब ये पप्पू कौन है? अल्लाह करमजली, इज्जत से नाम ले, इज्जत से। पप्पू भैया बोल, पप्पू भैया। वाह, 2 टके का गुंडा आज नेता बन गया। अब उसका नाम लेना पड़ेगा, वो भी इज्जत से। और अच्छा होगा कि आप भी ये सब संगत छोड़ दीजिए। अब आप पागल औरत, बच्ची हमारी बड़ी हो रही है। कल को पढ़ाई लिखाई करके कहीं नौकरी ढूंढने जाएगी तो कैसे मिलेगी नौकरी? किसी की तो सिफारिश होनी चाहिए ना। नहीं चाहिए ऐसी नौकरी जो किसी के सिफारिश से मिले। और अच्छा होगा कि आप इसे अपने पैरों पे खड़े होने दीजिए। अंदर आइए, खाना लगा देती हूँ। बहू, ए बहू, क्या है? अरे गुस्सा क्यों हो रही है? मैं सोच रही थी आज बाहर खाना खाते हैं। सच में? मैं अब भी तैयार होके आती हूँ। ठीक है, तू जा खाना ले आ, मैं तब तक चटाई बिछा देती हूँ।